अरे बच्चों ये देखो, आज स्पाइडरमैन और सुपरमैन यहाँ पे क्यों खड़े हैं? अरे चलो देखते हैं पूरी कहानी। अरे चलो चलो देखते हैं। अरे स्पाइडरमैन, अरे चलो चलो चलो, ये देखो स्पाइडरमैन तो अपने ट्रैक्टर के ऊपर बैठकर कहाँ पे जा रहा है। अरे बच्चों आज तो गजब हो गया, हमारे स्पाइडरमैन बैठकर ट्रैक्टर के ऊपर बैठकर कहाँ जा रहे हैं। अरे चलो चलो देखते हैं। अरे देखो बच्चों ये कहाँ पे जा रहा है। अरे ये देखो इसके ट्रैक्टर के सामने ये कौन पड़ा है। अरे चलो चलो देखते हैं। अरे लगता है ये कोई अनजान व्यक्ति है। अरे अरे चलो देखते हैं, इसको खड़ा करो। अरे ये देखो बच्चों, अरे बच्चों ये देखो, ये तो भूत है। और ये देखो कैसे इसको झुटला रहा है। अरे चलो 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 देखते हैं देखते हैं। अरे बच्चों ये देखो, अरे ये तो देखो स्पाइडरमैन के पास आ रहा है। वो स्पाइडरमैन को धक्का दे दिया है। अरे ये देखो बच्चों, और इसने तो देखो बच्चों ट्रैक्टर के ऊपर कब्जा कर लिया है। और हमारे स्पाइडरमैन यहाँ पे गिर गए हैं साइड में। इस भूत ने तो उसको धक्का दे दिया है। अरे ये देखो, ये भूत हमारा ट्रैक्टर लेकर भाग रहा है। और देखो इस गड्ढे में गिर रहा है। अरे ये क्या कर रहे हो? अरे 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 बूम बूम बूम। और देखो बच्चों, इसने तो हमारे ट्रैक्टर के भूत ने तो हमारे ट्रैक्टर को इस गड्ढे में गिर दिया है। अरे बच्चों ये देखो, सुपरमैन अपनी जेसीबी लेकर कहाँ जा रहा है। ओ नो, ये क्या? अरे ये देखो रास्ते में थी, देखो कोई स्पाइडरमैन पड़ा हुआ है। ओहो चलो चलो। अरे सुपरमैन जल्दी से इसकी मदद करो स्पाइडरमैन की। ओहो ओके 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 ओके। अरे स्पाइडरमैन, अरे खड़े हो जाओ खड़े हो जाओ। अरे तुमको क्या हो गया है और तुम नीचे क्यों गिर गए थे? अरे चलो देखो तुम्हारी मदद के लिए ये सुपरमैन आ गया है अपनी जेसीबी को लेकर। चलो चलो पूरी बात बताओ। अरे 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 जल्दी जल्दी से बताओ। अरे अरे मेरा ट्रैक्टर कोई भूत चुरा कर ले गया है। ओ चलो चलो, अरे कोई बात नहीं, मैं तुम्हारी मदद करूँगा, चलो मेरे साथ। चलो चलो। और देखो बच्चों, ये दोनों इस जेसीबी के ऊपर बैठ जाते हैं और उस भूत को ढूंढने चलते हैं। वे कहाँ पर मिलेगा? चलो चलो देखते हैं बच्चों। अरे देखो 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 कहाँ पे जा रहे हैं दोनों भाई, और भूत को ढूंढने जा रहे हैं। चलो देखते हैं इनको भूत मिलेगा या नहीं। चलो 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 देखते हैं भूत कहाँ पे मिलता है। चलो रुक जाओ, और आगे तो बहुत बड़ा गड्ढा है बच्चों। चलो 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 नीचे उतर जाओ। चलो देखते हैं भूत कहाँ पे है। ये देखो हमारा सुपरमैन तो बच्चों नीचे उतर गया है, और ये स्पाइडरमैन भी जेसीबी से ऊपर नीचे उतर गया है। अब ओके चलो ढूंढते हैं भूत कहाँ पे है। ओके ओके ओके। अरे ये देखो बच्चों कितना बड़ा भूत, और इसने इस ट्रैक्टर को गड्ढे में घेर रखा है, और लगता है ये तो बहुत ऊंचाई वाला गड्ढा है। चलो चलो अब ये क्या करेंगे? अरे देखो सुपरमैन तो देखो क्या कर रहा है, ये तो लगता है इसकी मदद करेगा। चलो देखते हैं बच्चों, हमारे पास जेसीबी है। चलो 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 हम जेसीबी से ऊपर नीचे उतारते हैं इस भूत वाले ट्रैक्टर को। चलो चलो बूम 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 बूम। अरे ये देखो, ये तो बहुत ही बड़ा गड्ढा है बच्चों, और हमारा ट्रैक्टर बहुत ऊंचा है। और ये देखो भूत उसके ऊपर चढ़ा हुआ बैठा है। और अरे देखो बच्चों, ये देखो ये सुपरमैन आ गया अपने हेलीकॉप्टर को लेकर, और देखो ये अब भूत को ऊपर से उड़ा देगा। अरे धुम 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 धुम। अरे ये देखो भूत तो नीचे गिरा गया है, और सुपरमैन भी हेलीकॉप्टर से नीचे गिर गया है। चलो चलो उस हेलीकॉप्टर को यहीं पे लैंड कर देते हैं। अरे ये देखो हमारा सुपरमैन तो ये देखो ऊपर से गिर गया था हेलीकॉप्टर के ऊपर से। चलो चलो और इन खड्डे में से इन सभी खिलौनों को बाहर निकालते हैं। ओके ओके, हमने भूत को मार दिया है। और ये देखो बच्चों, इस भूत ने तो कितने सारे खिलौने इस गड्ढे में कैद किए हुए थे। चलो इन सभी को बाहर निकालो। ये देखो बच्चों, हेलीकॉप्टर ने तो मार दिया है, और देखो अभी इस गड्ढे में से 3 खिलौने निकल गए हैं। चलो देखते हैं बच्चों इसमें से क्या निकलता है। अरे देखो कितने सारे जंगली जानवर इन्होंने कैद किए हुए थे, और ऑटो रिक्शा। अरे ये देखो बच्चों कितने सारे खिलौने निकल के आए हैं इस गड्ढे में से। वाह,